प्रो प्लेयर्स की साउंड सेंस इतनी अच्छी कैसे होती है? इसका जवाब उनकी साउंड सेटिंग में छिपी है। सबसे पहले स्टेप 1, फायर आर्म साउंड को 80% पे कर लो। इससे तुम्हें फायरिंग करते टाइम अपने गन के साउंड कम आएंगी और आसपास जितने एनिमी हैं उनके फुटस्टेप्स क्लियर आएंगे। स्टेप 2, व्हीकल साउंड, इसे भी 80% कर लो। फाइट लेते टाइम जब भी तुम्हारे आसपास से कोई गाड़ी जा रही होगी तो उसकी साउंड तुम्हें कम आएंगी और एनिमी तुम्हारे आसपास होगा तो उसके फुटस्टेप्स क्लियर आएंगे। स्टेप 3, क्विक चैट, इसे भी 80% कर लो। इससे तुम्हारे टीममेट जो फालतू की बकचोदी करते हैं उसकी साउंड तुम्हें कम आएगी। स्टेप 4, प्री मेड वॉइस एनेबल कर लो। उससे तुम्हारे वॉइस सिर्फ तुम्हारे टीममेट तक जाएगी, रैंडम्स को नहीं। ऐसी टिप्स के लिए सब्सक्राइब और फॉलो कर लो।